आज हम कहाँ आए हैं ये? अरे आज हम डॉल्फिन देखने जाएंगे बोट से। अरे वो डॉल्फिन देखेंगे? कहाँ है कहाँ है? अरे यहाँ नहीं है, बोट से हम आगे जाएंगे, वहाँ दिखेगी। अच्छा चला तो चलते हैं, मैं तो जा रही हूँ फिर बोट पे। अरे रुक रुक, मैं भी आ रहा हूँ यार। आजा, मैं तो चढ़ रही हूँ बोट पे। मैं भी आ रहा हूँ तेरे पीछे पीछे। ओए अच्छा, यहाँ पे जगह है, यहाँ पे बैठ जा। ओ यार, इतने सारे लोग आए हैं यहाँ पे। हाँ, सारे सब साथ में वाटर राइड्स करेंगे। ओए ये ले, अपने लाइफ जैकेट पहन ले। लाइफ जैकेट अभी क्यों पहना रहे हैं? अरे ये अपनी सेफ्टी के लिए, कहीं बोट डूब ना जाए। क्या ये बोट डूब जाएगी? अरे तू पहन लेना यार। हाँ हाँ पहन ही रही हूँ, तुम मुझे डरा रहा है। ये ले, ब्रेकफास्ट आ गया, ब्रेकफास्ट खा ले। ओए इसमें तो पैटीज और समोसा है। चल यार खा लेते ना यार, भूख लग रही है। ओए पीछे पक्षी आ गए। हाँ यार, लगता है यहाँ पे डॉल्फिन मिलेगी। चल मैं ये पक्षी को कैच करवाती हूँ। ओह देखा, वो ले गया। चल मैं भी करवाता हूँ, फेंक रहा हूँ। ये सब्सक्राइब।